मैंने वीसीसी जो इसके इनकोडर है इसको मैंने वीसीसी 12 वोल्ट दिए और यहाँ पे जो हमारे पास वोल्ट पर डिवीज़न है वो 5 वोल्ट है यहाँ पे, तो 5 5 10 और ये 2, मतलब दिस इज़ 12 वोल्ट। और ये मतलब हमें वो दे रहे डिफरेंट फ्रिक्वेंसी दे रही जो कि जा रही हैं विद रोटेशन के साथ, तो ये इसलिए स्टेबल नहीं है, इससे मूविंग है। अगर हम इसको टाइम से डिवाइड करें, हमें नहीं पता इसकी सो दिस इज़ इस सिग्नल का जो डेटा टाइप है वो हमारे पास वो है बूल है, या तो ज़ीरो होगा या वन होगा, हम इसको हम कोड करेंगे। सो दिस इज channel 2 encoder smoke connected है, motor is rotating। सो Arduino में सीन हमारे पास ये कि जो पिन नंबर 10 एंड 11 है हमारे पास ऐसा RX एंड TX काम कर रही हैं जो कि डेटा सेंड कर रहे हैं इसके S1 एंड S2 में। इसका पोर्ट A1 एंड B1 जो कि मोटर के इनकोडर्स के साथ कनेक्टेड है, और इनकोडर्स को हमने पावर किया हुआ है जो कि फिर हमें वैल्यू देते हैं सिग्नल फॉर्म। ये हमारे पास मोटर के पावर्स हैं जो कि हमने रोबोक्लॉ के इसके साथ कनेक्ट किए हुए। हमारे पास 12 वोल्ट की सप्लाई है। और कोड की तरफ आ जाते हैं। हमारे पास कोड है, तो कोड में से हमने एड्रेस डिफाइन किया कि इस एड्रेस पे बेसिकली सबसे पहले हमने कॉन्फ़िगर किया है रोबोक्लॉ को ऑन सीरियल पैकेट में हमारे पास, और बोर्ड रेट 38400 और जो हमारे पास पैकेट सीरियल एड्रेस है वो 128 है। कोड में फिर हमने बोर्ड रेट इनिशलाइज किए, उसके बाद ये डिफरेंट मोशंस हमने दिए हुए कमांड में, और ये कोड हमने कंपाइल किए Arduino में, बट स्टिल डोंट नो द रीज़न बग की तरफ कि ये बेसिकली हमारे पास इशू क्या शो कर रहे हैं, बिकॉज एवरीथिंग इज़ फाइन, स्टेटस इज़ ग्रीन और हमारे पास रिसीव कर रहे हैं, बट गिव नोट मोटर भी ठीक है, अगर उसको सेपरेटली हम सप्लाई दें तो इट वर्क। अगर मैं इसको यहाँ से मोटर को मूव करूँ, इसने हेलीकॉप्टर को रोटेट किया, बट इट गेट द फॉल्टी शो द फॉल्ट स्टेटस एंड वन ड्राइवर फॉल्ट। अब आई डोंट नो एग्जैक्टली कि ये जो रॉस में हमें एरर दे रहा था जो कि मोटर रन नहीं कर रही थी, वो भी इसकी वजह से था कि नहीं। सो दिस इज़ द प्रोग्रेस टिल नाउ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टिल नो प्रोग्रेस है कि हमारे पास रोबोक्लॉ यानी ग्रीन स्टेटस जो कि कनेक्टेड है रॉस के साथ कनेक्टेड है हमारे ऑन dev/tty SEM0 पोर्ट पे रोबोक्लॉ, और हमारे पास 12 वोल्ट की सप्लाई कनेक्टेड है जिनसे पॉजिटिव नेगेटिव कनेक्टेड है रोबोक्लॉ, तो तभी ऑन हुआ है। और इसके अलावा जो हमारे पास मोटर के जो दो पिन हैं पॉजिटिव नेगेटिव, वो रोबोक्लॉ के दो वायर्स के साथ कनेक्ट हुआ है। सो अपने नोड पे आ जाते हैं, तो हमारे पास ये रॉस मास्टर इज़ रनिंग, और यहाँ पे मैंने रॉस नोड जो है हमारे पास रोबोक्लॉ का वो रन किए, और प्रोसेस आईडी इशू है, लेट मी सॉल्व। शायद अभी हमारे पास जब मैं यहाँ से कमांड देता हूँ टर्मिनल से, तो हमारे पास मोटर रन नहीं हो रहा है। यहाँ पे हमारे पास दो कंडीशन है, या तो इस प्रोसेस आईडी की वजह से एरर आ रहे हैं, बट इट्स सम टाइम हम इसको इग्नोर कर देते हैं आफ्टर सम केसेस जो हमने पिछले देखे। अब सीन इस तरह के रॉस पैरामीटर्स गेट जो हमारे पास बॉड रेट है वो भी मैंने सेट किया है, कॉन्फ़िगर किया है विंडोज़ में जो बेसिक माइक्रो मोशन का सॉफ्टवेयर है। जो हमारे पास बॉड रेट है वो 1115200। अगर मैं बॉड रेट की जगह इसका मैं एड्रेस चेक करूँ कि किस एड्रेस पे मैं डेटा भेज रहे हैं, सो इट्स 128, क्योंकि फिर हम इसमें डिफ़ाइन किए कि इन हेक्स। सो स्टिल द मोटर इज़ नॉट रनिंग, टर्मिनल से कमांड आ रहा है। सो दिस इज़ द प्रोग्रेस इन रॉस।